सर मम्मी पापा के सर घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है सर, अचानक से खड़े होते हैं ना तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है सर। देख, आज ना मैं एक ऐसा देसी नुस्खा बता रहा हूँ। अगर माँ बाप के जॉइंट्स में पेन है ना तो उनको जरूर देना। क्या करना है, 1 गिलास दूध को गर्म करना है, उसमें दालचीनी का टुकड़ा, 3 से 4 इलायची, थोड़ी सी सौंफ और थोड़ी सी हल्दी, इसको इतना उबालना है कि ये 1 गिलास रह जाए। उबालने के बाद अगर शुगर पेशेंट नहीं है तो थोड़ा सा गुड़ या शहद ऐड करके दे सकते हो। आधा दर्द तो इस दूध से कम हो जाएगा। आधा दर्द पता है कब कम होगा? जब तुम खुद अपने माँ बाप के लिए दूध का गिलास बना के लेके जाओगे ना और बोलोगे लो माँ पियो, दूध पियो,